मैं रशीद भाई वजह से 500 रुपये और किए। आपका नाम क्या हुआ? अजगर भाई। इन्होंने अच्छी पैकिंग की और रिजनेबल रेट में की, और आप जब भी आओगे तो इनसे कॉन्टेक्ट। हमारी स्पीति की राइड ऑफिशियली तो चंडीगढ़ से होगी, बट देखने जाए तो आज से स्टार्ट है। अभी जा रहे हैं बाइक को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। उसके लिए हमें BKC बांद्रा टर्मिनस जाना पड़ेगा, जहाँ से हमारी कल की ट्रेन है। और मैं अपने टिकट के ऊपर ही LTT करवा रहा हूँ, क्योंकि LTT में फ़ायदा है। चलो जैसे वहाँ का प्रोसीजर देखते हैं क्या है। थोड़ा हार्ड है बट चलो ट्राई करते हैं। मैम, मेरा गाड़ी कल का है। मुझे पार्सल कराने के लिए मैं पूछा था, तो उन्होंने आज आने के लिए बोला था। पेट्रोल तुम्हारे को निकलवाना है। हाँ, पैकिंग तुम्हारे को करना। जो रसीद बनेगी वो तुम्हारे को इधर, बाकी का जो बाहर का सब तुम्हारे को देना। अपना रेलवे वाला पैकिंग नहीं करता ना? रेलवे के पास आदमी नहीं है। और जो लोडिंग अनलोडिंग तो रेलवे करेगी। रेलवे अगर लोडिंग करवाना है तो वो टाइम पे अवेलेबल आदमी रहेगा, क्योंकि जो रेलवे का आदमी नहीं है, वो जो रेलवे के पास जो आदमी है वो भी प्राइवेट 2-3 आदमी है। अगर वो अवेलेबल रहेंगे तो लेके जाएंगे, तो दूसरे बता नहीं रहेंगे तो फिर वो मुझे कल फिर से आना पड़ेगा। इधर बताना, ध्यान दिलाना पड़ेगा। तो मैं पहले पैकिंग करवाऊँ, फिर आपके यहाँ पे। ये अभी ये भाई LT पे कल के लिए चंडीगढ़ बुक करना है, गाड़ी बाइक है। कल चंडीगढ़ पश्चिम में बुक करना है LT पे, तो पश्चिम जाने के बाद ही होगा ना, अभी नहीं होगा। नहीं, इसके बाद फॉर्म वगैरह भर के रख, फॉर्म भर के प्रोसीजर क्लियर करो। 11-12 बजे जो गाड़ी जाएगी ना पश्चिम एक्सप्रेस, उसके बाद उसके पहले नहीं होगा। तो इधर कैसा है मालूम है, इधर बुक होने के बाद मेरा अभी टिकट पे मेरा अभी जाना चाहिए, क्योंकि अभी 2 गाड़ी बुक हो गई और माल बुक हो गया, उसके अंदर जगह बची नहीं है। मेरे साथ में जाएगी तो हाँ, तो कल जाएगी ना, तो 12 प्रोसीजर क्लियर करो, 12 बजे और जो पैकिंग पेट्रोल निकाल रहा है, पैकिंग कर रहा है, अगर वो टोटली पूरा कर रहा है, छड़ा नहीं तक तो फिर उसको बोल दो तुम्हारे को लोडिंग कर। हाँ, वो लोडिंग का उसको वहाँ पे दूँगा। हाँ, तो वो जो पेट्रोल निकालेगा, पैकिंग करेगा ना, उसको बोलो छड़ाने का भी है। हाँ, क्योंकि इधर वो अपने ताबे में ले लेगा छड़ा। बाकी जो इधर का जो रसीद बनेगी उसके ऊपर जो लोडिंग किया जाएगा वो लिख के आएगा। थैंक यू। ठीक है सर, तुम्हारा
बाकी वो हो गई थी गाड़ी को, अभी बुकिंग कराने के लिए जाते। भाई कहाँ गया वो भैया? नाउ फॉर्म बापू लेकिन अंदर हाँ गाड़ी को पार्सल करा दिया हूँ। 2812 मेरे ट्रांसपोर्ट चार्जेस लगे हैं और उसकी मैंने रसीद भी ली हूँ और विदाउट एजेंट के थ्रू मैंने अपनी बाइक को ट्रांसपोर्ट करा चुका। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आई नॉर्मल सी, वो तो उनका यूनियन है वहाँ पे, तो हम नहीं कर सकते। तो भी जब भी लास्ट टाइम मैं इंक्वायरी के लिए आया था उन्होंने मुझे 500 में विद पैकिंग एंड इंक्लूडिंग लोडिंग के साथ में रेट बोला था, बट अब जाके बोलते हैं 500 खाली पैकिंग का होगा, ये वो। मैं बोला लो भाई 500 रुपये उनको पैकिंग चार्जेज दिया और नाउ मैं भी घर से ले निकला हूँ और थोड़ी बहुत पैकिंग बाकी है। पैकिंग करके फिर डायरेक्ट आपको ट्रेन में मिलते हैं और बाइक भी सेफली पहुँच जाए। आई होप। ओके बाय।